बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हाफिज़ इलियास और आप देख रहे हैं हाफिज़ फार्मिंग ग्रो चैनल। आज मैं आपको ये फैंसी चूज़े दिखा रहा हूँ जिनमें बफ़ कुचिन बैंटम के चूज़े हैं, वाइट सिल्की के चूज़े हैं और वाइट पॉलिश के चूज़े हैं। माशाल्लाह ये हैच हमारे पास आया। तमाम चूज़े फुल एक्टिव हैं, हेल्दी हैं। लोकेशन हमारी लाहौर की है। नए आने वाले दोस्तों से मैं गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे चैनल की हर नई आने वाली वीडियो उन तक बआसानी पहुंच सके। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। आप तो दोस्तों, अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।